फ्रेंड कैसे हैं आप सब लोग। फ्रेंड्स तो हम बात करेंगे यूट्यूब की जो नई अपडेट है, जैसा कि आपने थंबनेल के ऊपर देखा है। देखिए पिछले दिनों तक यूट्यूबर हैं जो पाकिस्तान के अंदर हैं, उन्होंने सिर्फ एक ऐसी वीडियो बनाई है कि यूट्यूब की जो पॉलिसी है वो थोड़ी सी वो चेंज हो गई है, सख्त हो गई है। अब पाकिस्तान के अंदर जो मोनेटाइजेशन है उसको यूट्यूब ने थोड़ा सा सख्त कर दिया है, पॉलिसी को उसने चेंज कर दिया है। देखें ये सिर्फ आपको वो ट्रैक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं। वही वाली पॉलिसी है जो आज से पहली पॉलिसी थी, वही भी पॉलिसी जो आज भी वही मौजूद है यूट्यूब के ऊपर, इसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई। मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि वो कौन सी ऐसी अपडेट है ये जो आप लोगों को शेयर कर रहे हैं, और सिर्फ ये आपको पीछे लगाया हुआ है, अपडेट होती कोई नहीं है, इनके पास और कोई वीडियो बनाने वाली होती नहीं है। रोज़ाना कोई ना कोई इस तरह की वो वीडियो बना के तो आपको जो है वो पेश कर देते हैं। देखें जब भी कोई यूट्यूब नई अपडेट आती है तो वो आपको भी क्रोम के अंदर वो नज़र आ जाती है। सिर्फ ये नहीं कि टैग यूट्यूबर को नज़र आती है, आप भी अपने क्रोम में जाके खुद से भी अपडेट को आप चेक कर लिया करें कि वाकई कोई अपडेट आई है या नहीं आई है। आप चैनल के ऊपर नए आए तो चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब कर लेना, उसको जो बेल का आइकन उसको आपने दबा देना है, क्योंकि यूट्यूब से रिलेटेड जितनी भी अपडेटें आती हैं वो आप लोगों से मैं शेयर करता हूँ और यहाँ पर सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो वाईटी स्टूडियो को मैंने आपके सामने ओपन कर दिया। अब मैं बताऊंगा वो अपडेट है क्या। देखें ये जो सेटिंग वाला है इसके ऊपर मैं करता हूँ क्लिक, ये जो नीचे है। अच्छा उसके बाद क्या करता हूँ मैं योर चैनल के ऊपर चला जाता हूँ। योर चैनल के ऊपर मैंने क्लिक किया है, ये देखें उसके बाद हमारे पास ये तीन ऑप्शन आ जाते हैं। ठीक हो गया, एक बेसिक इन्फो है, एडवांस सेटिंग है, एक फीचर एलिजिबिलिटी है। अच्छा वो जो अपडेट है वो क्या दिखाते हैं आपको, फीचर एलिजिबिलिटी के ऊपर करते हैं क्लिक। अच्छा अब ये देखें, ये जो हम पहले चैनल बनाते हैं तो हमारे पास ये पहले वाला ऑप्शन जो है ऑन हो जाता है। ठीक हो गया। दूसरा जो है हमारे पास वो होता है जब हम फ़ोन को वेरीफाई करते हैं, अपना फ़ोन इसके अंदर जो है डालते हैं तो तब ये वाला ऑप्शन ऑन हो जाता है। अब ये जो तीसरे की वो बात कर रहे हैं, ठीक है, कि ये वाली जो है वो यूट्यूब ने अपडेट निकाली है। अब मुझे ये बताएं ये कौन सी अपडेट है। आपने भी वीडियो देखी होंगी इनकी कि ये वाली अपडेट वो बता रहे हैं जी, इसको आपने लाजमी ऑन करना है। मेरे भाई ये देखें ये वाला जो फीचर है जब आप चैनल बनाते हैं उसके बाद ये जो है वीडियो वेरिफिकेशन है। मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि आपने अपने चैनल को वीडियो के ज़रिए कैसे आपने वो वेरिफिकेशन करना है। देखिए आप ना भी करेंगे तो 2 माह के बाद ये खुद ब खुद ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे वो आपको जो ग्रीन शो हो जाएगा। ठीक है, ये तीनों ऑप्शन जो है ये जो नीचे वाला ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखें इनेबल हुआ है तो ये खुद ब खुद इनेबल हो जाएगा। ये बाकी एक जब आप चैनल बनाते हैं तब हो जाता है, दूसरा जब आप फ़ोन डालते हैं तब हो जाता है, तीसरा ये 2 माह के बाद खुद ब खुद ही हो जाता है। हाँ अगर आपका 2 माह से पहले कोई वीडियो ऐसी है जो वायरल हो जाती है, अगर शॉर्ट का आपका कोई चैनल है तो तब आप उसको जो है वो ऑन करेंगे तो आपकी जो है वो चैनल मोनेटाइज होगा, वैसे नहीं होगा। लेकिन ये बहुत कम चांस होते हैं ऐसे, ये खुद ब खुद यूट्यूब ऑन कर देता है। लेकिन ये आपको बढ़ा चढ़ा के वो करते हैं जी, थंबनेल के ऊपर लिख देते हैं जी कि भाई ये देखें ये यूट्यूब की एक नई पॉलिसी आ गई है जी, अब इसको अगर आप ऑन नहीं करेंगे, ये वाला ऑप्शन आप ऑन नहीं करेंगे तो आपका चैनल जो है मोनेटाइज नहीं होगा जी। देखें ऐसे ये सस्पेंस डाल देते हैं। इतने तो इंडिया के वो ड्रामों के अंदर वो सस्पेंस नहीं होता जितने ये हमारे जो टेक यूट्यूबर हैं वो आप लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए हुए हैं। रोज़ाना कोई ना कोई चैनल की वो ट्रिक बता देते हैं, ये ट्रिक है, ये ट्रिक है, ये ट्रिक है। 1.5 साल हो गया मुझे यूट्यूब के ऊपर ये चैनल बने हुए। आपने देखा होगा मेरी जो वीडियो बिल्कुल वो चंद ही वीडियो हैं, 2-4 दिन या 5 दिन बाद हो सकता है एक मेरी वीडियो है, वो भी जो कोई काम की वीडियो होती है। वो कौन सी ऐसी ट्रिक है जो रोज़ाना आपको बताई जाए कि भाई ये वाली ट्रिक लगाओ और चैनल को वायरल करो, ये वाली ट्रिक लगाओ जी सब्सक्राइबर बढ़ाओ, ये वाली ट्रिक लगाओ जी व्यूज़ बढ़ाओ जी। इनकी वीडियो के ऊपर सारी ट्रिक क्यों नहीं लगती? एक चैनल क्यों 10 चैनल बना लें, सबके ऊपर ट्रिक्स लगा दें। वायरल करने के लिए, ग्रो करने के लिए कोई ट्रिक नहीं है। अब आपने जो अपडेट्स हैं वो कहाँ से आपने चेक करनी है कि अब आपको ये पता चले कि यूट्यूब की नई अपडेट आई है। देखिए उसी डैशबोर्ड के ऊपर मैं आ गया हूँ वापस। ये देखें यहाँ पे आपके सामने मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, ये देखें ऊपर ये वाली, ये जहाँ न्यूज़ लिखा हुआ है, यहाँ ये देखें सारी अपडेट जो है वो शो हो जाती हैं। ये जो एरो के 2 निशान बने हुए देखें, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो नेक्स्ट है वो आपको नज़र आ जाएगी कि ये अपडेट है। तो यहाँ से आप खुद जो है अपडेट जो है वो चेक कर सकते हैं। अगर आपको पढ़ना नहीं आता तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद आप जो है वो
कोई भी ट्रांसलेटर ले लें गूगल से, तो उसके ऊपर आप वहाँ पेस्ट करेंगे तो आपको ये उर्दू के अंदर ही आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सी अपडेट आई है, कौन सी नहीं आई है। तो मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो दुआओं में याद रखना। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।